I shall discuss today about misfire shot in underground coal mines. ये मिसफायर का क्या डेफिनेशन एक्चुअल आप दे सकता है। सबसे बढ़िया डेफिनेशन हम बता रहा है तो पर भी हम बता रहा है कि CMR का 2 नंबर में आपको देखिएगा मिसफायर का डेफिनेशन दिया है, वो भी सटीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हम थोड़ा अलग से लिखे हैं अलग से बोलते हैं, बोलने का ढंग थोड़ा सा अलग है, तो उसको हम बोल रहा है ए मिसफायर शॉट इज़ वन इन व्हिच द डिटोनेटर फेल्स टू एक्सप्लोड और हैविंग एक्सप्लोडेड बट फेल्स टू इग्नाइट द चार्ज। सो इसको हिंदी में थोड़ा सा हम समझाना की कोशिश कर रहा है, आप लोग को समझाने की कोशिश कर रहा है। तो बात तो ऐसे होगा कि देखिए ए मिसफायर शॉट इज़ वन इन व्हिच द डिटोनेटर फेल्स टू एक्सप्लोड, माने डिटोनेटर तो आपको एक्सप्लोड नहीं कर पाया, तो डिफेक्टिव डिटोनेटर है, इसीलिए हुआ है इससे। और हैविंग एक्सप्लोडेड, एक्सप्लोड हुआ है, फूटा है, जैसे फुट से फूटा है, तो उसको जो पावर है वो एक्सप्लोसिव को फुटाने नहीं सकेगा, तो वो पहला वाला नहीं फुटाना पाएगा, तो उसको दूसरा वाला कैसे फुटाएगा। तो आप जब बाहर में देखेगा तो आपको तो पता नहीं होगा कि भीतर में डिटोनेटर फूट गया कि नहीं फूटा है ना। लेकिन आप फाइनली जब फाइंड करेगा तो आप देखेगा क्या ना, 2 वायर आपको निकाला हुआ है ना। तो आपको तो टान टून के आप देख नहीं भी सकता है, वो भी गलत प्रैक्टिस है। तो आप जब देखेंगे 2 तार है ना, तो वो मिसफायर शॉट में आप काउंट करेंगे। तो मिसफायर का डीलिंग के लिए डिटेल्स हम बताएगा। देखिएगा आप लोग को जो CMR कोल माइन रेगुलेशन 2017 का 204 नंबर रेगुलेशन दिया हुआ है ना, उसमें मिसफायर का बारे में कैसे डीलिंग करेगा उसका बारे में बताया है। तो हम आज आप लोग को बता रहा है कुछ पॉइंट जो जिसका कारण से मिसफायर होता है। तो देखिए मिसफायर का पहला कारण हो सकता है डिटोनेटर फॉल्टी डिटोनेटर, फॉल्टी एक्सप्लोसिव हो सकता है, बैड क्वालिटी एक्सप्लोसिव भी हो सकता है। एक्सप्लोसिव का वैसे पावर ही नहीं है जो चार्ज को ब्लास्टिंग कर सके, वो भी हो सकता है। यदि लो वोल्टेज होगा वो भी हो सकता है। एक्सप्लोडर से जानते हैं तो आप लोग, एक्सप्लोडर से कितना वोल्टेज निकलता है, 550 वोल्ट, और वो 4 मिलीसेकंड का मैकेनिज्म है। मल्टी शॉट एक्सप्लोडर के लिए बोल रहा है, तो 4 मिलीसेकंड मैकेनिज्म है, मतलब वो करंट 4 मिलीसेकंड के लिए ही रहेगा। और कितना जाएगा बोलो बाबा, जाएगा 550 वोल्ट, ठीक है ना। तो आपको कौटो बैटरी रहता है जानते हैं, तो उसमें 6 बैटरी रहता है, 1.5 वोल्ट के 9 वोल्ट। तो आप पूछेगा कि 505 में कंडेंसर दे के उसको आपको जैसे आप देगा चार्जिंग में, तो आपको 500 वोल्टेज 550 वोल्टेज आएगा, लेकिन आएगा आपको 4 मिलीसेकंड के लिए, उसका बाद ऑटोमेटिक आपको कट ऑफ हो जाएगा। तो कभी भी गलती मत करना। हम भी 10-12 साल ब्लास्टिंग में थे, तो हम देखा है कोई शॉट फायरर हाथ में करंट खाया है, तो उसका बारे में बहुत करंट होता है, उसमें यदि एक बार कोई करंट आ जाएगा तो ज़िंदगी भर याद रखेगा, तो उससे बच के ब्लास्टिंग करेगा वो लोग, ठीक है ना। तो ये जो है, अच्छा थोड़ा चार्ज का बारे में आता है, तो हमारे स्टूडेंट का हम पूछा है कि चार्जिंग क्या होता है, तो ये लोग बोलता है फूटना, ये करना, ये सब लटर पटर बोल रहा है, लेकिन वैसे नहीं है। चार्जिंग चीज़ जो है, एक्सप्लोसिव जो आप प्राइमिंग किए हैं ना, वो प्राइमिंग को होल में घुसा देने का मतलब चार्जिंग हो गया, ठीक है ना बॉयस। चार्जिंग यही होता है। तो उसमें से हम लोग दूसरा टॉपिक से आलोचना कर रहे थे जो किस कारण से मिसफायर हो रहा है। तो फॉल्टी कनेक्शन हो सकता है, जो 2-3 तो बोला उसका अलावा बोल रहा है। लो वोल्टेज बोला हम ऑलरेडी। आपको जो डिटोनेटर का वायर है उसमें से एक कनेक्शन से दूसरा कनेक्शन लूज रह जाएगा, कोल गिर जाएगा, तो कार्बन रहने से वो भी हो सकता है। आपको कभी कभी केबल का जॉइन करके ब्लास्टिंग करना पड़ता है। मान करो 4 तार है तो 2 तार जॉइन हुआ, 2 तार नहीं हुआ, तो उसमें से मिसफायर हो सकता है। आपको जो डिटोनेटर का लीड है फाइनली निकल के आया है, उसमें आपको जो केबल का ये है उसमें लूज कनेक्शन होगा तो होगा। अच्छा, एक्सप्लोडर का साथ आपका केबल का यदि लूज कनेक्शन रहेगा तो ऊपर भी हो सकता है। तो ये सारा जहाँ से कारण है मिसफायर का, तो आप ठीक ढंग से यदि मिसफायर को डील करेंगे तो आपको लिए बहुत ही किफ़ायत होगा, और उसका कारण यदि जानेंगे, डेफिनेशन जानेंगे, ठीक है ना। तो बॉयज़ यही हमारा कहना है आज। और मिसफायर का बारे में कुछ भी क्वेश्चन रहेगा तो हमसे कमेंट करिए। और आप लोग से हमारा
निवेदन है, विनीत अनुरोध है कि आप लोग जो हमारे स्टूडेंट है ये वीडियो तो शेयर करिएगा, कमेंट करेगा। यदि हमारा कुछ कमी रह गया बा आप लोग कुछ जानना चाहता है तो कमेंट में लिखिए, हम तुरंत आंसर देगा। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। हाँ, हमारा चैनल तो बढ़ाइए, आप लोग को भी फ़ायदा होगा, क्योंकि तब तो हमको इनकरेज मिलेगा कि हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो माइनिंग में बनाएं। तो फ्रेंड्स और माय स्टूडेंट्स, टुडे I finish my lecture. Okay.